जंगल में एक और सुंदर चिड़िया थी जो अपने सोने जैसे पंखों से सभी का ध्यान खींचती थी। रंगोली को यह बर्दाश्त नहीं हुआ। उसने सोने की चिड़िया को चुनौती दी और उसे डराने की योजना बनाई। वह रात के अंधेरे में चुपके से आई और सोने की चिड़िया के पंखों को काले रंग में रंग दिया। लेकिन जब सोने की चिड़िया ने अपने पंख देखे तो उसने हार मानने की बजाय अपनी अद्वितीय चमक से जंगल को फिर से रोशन किया। रंगोली को एहसास हुआ कि असली सुंदरता हमेशा भीतर से आती है और उसने सोने की चिड़िया से माफी मांगी।